सो गाइज़ अभी मैं बासु भाई का एडवेंचर YSD एडवेंचर ट्राई कर रहा हूँ और इसका रिव्यू मैं शेयर करूँगा आप लोगों के साथ कि कैसा लग रहा है आफ्टर राइडिंग अ हिमालयन। YSD एडवेंचर का क्या है देखते हैं। चलो, थोड़ा शॉर्ट लग रहा है मुझे बैठते ही कंपेयर टू हिमालयन। येस ऑफ कोर्स राइडिंग पोस्चर थोड़ा डिफरेंट है दैन हिमालयन। सो चलिए इसका भी एक्सपीरियंस लेते और शेयर करते हैं आप लोग के साथ। एक्सेलरेशन काफ़ी स्मूथ है। वाओ, गियर शिफ्ट भी काफ़ी स्मूथ है। और जो बाइक का पावर डिलीवरी है वो भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा, स्मूथ है। बट ओनली थिंग दैट डिड नॉट अट्रैक्ट मी इज़ द राइडिंग पोस्चर सो फार, बिकॉज हिमालयन का काफ़ी डिफरेंट है और YSD का काफ़ी डिफरेंट है। इंजन इज़ वेरी निम्बल, रिस्पॉन्सिव, थ्रॉटल दे रहा हूँ वैसे ही आगे बढ़ रही है गाड़ी। सो आई एम एट 6 गियर राइट नाउ एंड ऑलमोस्ट 80 पे है। बाइक का ब्रेक इन हुआ नहीं है तो इससे ज़्यादा एक्सेलरेशन करूँगा नहीं मैं। तो एक और बेस्ट पार्ट है कि हिमालयन में 6 गियर नहीं है, जो मुझे काफ़ी बार लगता है कि मिसिंग है हिमालयन में, होना चाहिए था। बट वो YSD एडवेंचर ने दिया हुआ है। तो जो हिमालयन ने मिस आउट किया था YSD एडवेंचर ने उसको अपने बाइक में इंक्लूड करके ऑडियंस को अट्रैक्ट किया है, लाइक अ डिजिटल क्लस्टर, ये भी मिसिंग था। आप देख सकते हो एकदम ब्रांड न्यू बाइक है, ये जस्ट 129 किलोमीटर चली है। एंड स्लाइटली इसका मुझे जो सस्पेंशन है वो सॉफ्टर लग रहा है, पता नहीं इसमें शायद एडजस्टमेंट्स किया नहीं होगा, तो जस्ट बाउंसिंग ऑन द हाईवे। जो फुट पोजीशन है वो थोड़ा डिफरेंट है दैन हिमालयन। हिमालयन में मैंने जैसे बताया कि थोड़ा एग्रेसिव होता है आपका, एटलीस्ट जो फुट है वो स्पोर्टियर पोजीशन में है। ये शायद लॉन्ग राइड में ये हेल्प करेगा, जो पोजीशन है YSD का, आपको नीज में पेन नहीं होगा। बट स्टिल टॉल राइडर्स के लिए मैं नहीं बोलूँगा कि ये बाइक है। टॉल राइडर्स इसमें थोड़ा सा अनकम्फर्टेबल या एक क्लमजियर फील कर सकता है कि रूम उतना नहीं है उनके लिए। जो हिमालयन में आप एकदम कॉकपिट में अंदर सेटल हो जाते हो, वैसा इसमें नहीं हो पाते हो। आप ऐसे बाइक के ऊपर लगोगे, और तो मेरा हाइट 6'1" है, मे बी 5'10", 5'11" के ऊपर ये बाइक मैं रेकमेंड नहीं करूँगा। बट शॉर्टर राइडर्स के लिए या काफ़ी स्मूथ इंजन है, आप लोग टेस्ट ड्राइव लेके डिसाइड कर सकते हो खुद ही। और YSD ने काफ़ी सारे फीचर्स भी दिए हुए, लाइक पावर चार्जर, और इसमें Type-C का USB केबल आ जाता है डायरेक्टली, और राइडिंग मोड्स है इसमें विच यू कैन चेंज। एवरेज दिखाता है गाड़ी में, जो हिमालयन में मिसिंग है। तो काफ़ी सारे फीचर लोडेड है ये YSD एडवेंचर। But only thing I did not like is the riding posture so far. बाकी इंजन इज़ रिस्पॉन्सिव, हाई एंड टॉर्क भी अच्छा है, मज़ा आ रहा है काफ़ी चलाने। वाओ, एंड ब्रेकिंग भी काफ़ी बेटर है हिमालयन से। आगे का ब्रेक तो काफ़ी रिस्पॉन्सिव है।
वाह यार, सस्पेंशन सॉफ्ट है इसका, काफ़ी बम्प हो रहा है जब मैं चला रहा हूँ तो। हिमालयन का इतना नहीं है, फील नहीं होता एटलीस्ट। दैट्स इट गाइस, अगर आप लोगों को शॉर्ट रिव्यू वीडियो अच्छा लगा हो तो डू शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब। डिटेल्ड इसका जो रिव्यू वीडियो है वो मैं शूट करूँगा फुर्सत में। अभी तो हम लोग अहूरा ब्रेकफास्ट के लिए जा रहे हैं, तो जस्ट मैंने शॉर्ट टाइम के लिए एक्सचेंज कर दिया था बाइक बासु भाई के साथ। बट डिटेल वीडियो मैं ज़रूर बनाऊँगा, हाईवे टूरिंग का और ऑफ रोडिंग का और actual comparison between Himalayan and Jazzy Adventure in totality। अभी के लिए जो मैंने रिव्यू शेयर किया, होप यू लाइक्ड इट। और आपको अगर कुछ क्वेश्चंस है यू वांट मी टू इंक्लूड इन माय कंपैरिजन वीडियो, प्लीज़ डू कमेंट एंड लेट मी नो, तो मैं उस हिसाब से वो पॉइंटर्स ले लूँगा।